भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? अभी बदत है भाई, अभी बदत है। वाह क्या सीन है। ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादर चोद के बच्चे। सॉरी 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 सॉरी। सोचना पड़ता है रे, कौन सी गाली देने का सोचना पड़ता है मेरे को। जब ध्यान निकला उठ जा, ध्यान निकलो रे।